के जिलासू तहसील के अंतर्गत गिरसा गांव में बीती रात कुदरती आफत ने जमकर तबाही मचाई। रात करीब 3 बजे तेज बारिश से हड़ज टोंक में लैंडस्लाइड होने से लोगों में भय पैदा हो गया, जिससे रात भर लोग सो नहीं पाए। इस कुदरती आफत में यहां 3 गौशाला, 3 शौचालय ध्वस्त हो गए तो कुछ आवासीय भवनों में दरारें आ गई। मिली जानकारी के अनुसार इस घटना में गौशालाओं में रह रही 17 बकरियां, 3 गाय भी दब गई हैं। गिरसा गांव के हड़ज टोंक के पीछे लैंडस्लाइड होने से यहां के लोग दहशत में और अब पीड़ित परिवार शासन प्रशासन से मदद की गुहार लगा रहे हैं। घटना की सूचना मिलते ही पटवारी गिरसा भी घटनास्थल के लिए रवाना हो गए।